अस्सलाम फ्रेंड, आज मैं वीडियो बना रहा हूँ मर्सिडीज़ 2008 मॉडल है। इंजन साइन उसका आ रहा है और गाड़ी मिसिंग कर रही है, बहुत मिसिंग कर रही है। तो चेक करते हैं उसमें क्या मसला है। वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर अच्छी वीडियो मिलती रहे, और वीडियो को आराम से देखें ताकि आपको समझ आए कि गाड़ी में क्या मसला था। तो देखते हैं वीडियो। माशाल्लाह गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है और इंजन साइन इसका आ रहा है। अब गाड़ी बहुत मिसिंग कर रही है। आरपीएम उसका ठीक है इस टाइम, मगर गाड़ी मिसिंग है। तो पहले इसको करते हैं कंप्यूटर स्कैनिंग, देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। हम स्कैन करेंगे, मर्सिडीज़ गाड़ी है, इसको हम करेंगे यूरोप में जाके स्कैन करेंगे। अदरवाइज़ हम जो स्कैन करते हैं लोकल गाड़ियाँ और जैपनीज़ गाड़ियाँ, वो हम करते हैं एशिया में जाके। तो गाड़ी स्कैन हो रही है। कोड इसका आ रहा है P0302। ये कोड अग्निशन कोयल का है, अग्निशन कोयल नंबर 2, मतलब सिलेंडर 2 का ये कोड है। इसमें स्पार्क प्लग भी शॉर्ट हो सकता है, अग्निशन कोयल भी ख़राब हो सकती है, इंजेक्टर भी काम नहीं कर सकता, या इंजेक्टर की वायरिंग में करंट नहीं आ रहा, या कोयल की वायरिंग में करंट नहीं आ रहा, ठीक है जी, या उसमें पल्स नहीं आ रहे, ये चीज़ें। तो ये चीज़ें आप समझ लें, जब भी कोड आए उसके ऊपर हमें काम करना चाहिए तो आसानी होती है। गाड़ी से मिसिंग कर रही है, इंजन साइन इसका ऑन है, और मैं इसलिए आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि एक चीज़ ये नहीं होती है, सिलेंडर मिस फायर, 2 सिलेंडर जो मिस फायर कर रहा है, तो एक चीज़ नहीं है, ठीक है जी। मैं दिखाता हूँ आपको कि कौन सा सिलेंडर मिस फायरिंग कर रहा है। टॉप कवर इसका उतार लेंगे ऊपर से। ये मर्सिडीज़ का इंजन है माशाल्लाह, C200 है। कवर उतर गया। ये इसकी इग्निशन सिलेंडर 2 है और ये इसकी इग्निशन कोयल है। इसको खोलेंगे और चेक करेंगे इसमें क्या मसला है। इग्निशन कोयल खोलिए, ये आप देख रहे हैं स्पार्क प्लग जो है पानी से भरा हुआ है। स्पार्क प्लग सारा भरा हुआ पानी से, और इग्निशन कोयल में पानी आया हुआ है। गाड़ी वाले बता रहे हैं कि उन्होंने खुद गाड़ी धोई है, तो इंजन गाड़ी का नहीं धोना चाहिए, ठीक है जी। सबसे पहले पानी करते हैं खुश्क इसका। ये देख रहे हैं आप, भरा हुआ पानी से, इतना पानी। कोई ग्रिप नहीं उतरा हुआ था कोयल का, इग्निशन कोयल का ग्रिप उतरा हुआ नहीं था, लगा हुआ था। जैसे ही इग्निशन कोयल खोली है तो उसके अंदर पानी है। तो पानी खुश्क करने के बाद स्पार्क प्लग इसका खोलते हैं और उसको चेक करते हैं। स्पार्क प्लग से खोलते हैं, बाहर निकालते हैं और चेक करते हैं कि स्पार्क प्लग तो शॉर्ट नहीं हुआ। स्पार्क प्लग इसका A1 है, शॉर्ट नहीं है, सिर्फ पानी का मसला था। स्पार्क प्लग करते हैं टाइट और इंजन कोयल लगाते हैं, फिर गाड़ी को करते हैं स्टार्ट और चेक करते हैं।
स्टार्ट। गाड़ी को बंद किया है, दोबारा करेंगे स्टार्ट। माशाल्लाह इंजन लाइट इसकी ऑफ होगी, काम हो गया इसका मुकम्मल। सिर्फ और सिर्फ इशू ये था कि स्पार्क प्लग में पानी आया हुआ था। पानी आने की वजह से गाड़ी मिसिंग कर रही थी बहुत ज़्यादा। वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज 5 टाइम कैम करें। अल्लाह।